हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बता रहा हूँ खांसी के इलाज के बारे में। तो दोस्तों, जैसे गले में आपके कोई इन्फेक्शन हो गया हो या सर्दी जुकाम की वजह से कोई खांसी हो गई हो, तो उसको दूर करने का इलाज मैं आपको बता रहा हूँ। कैसी भी खांसी हो, पुरानी से पुरानी खांसी हो गई हो, आपको कफ जम गया हो, उसका पूरा इलाज मैं आपको बताऊँगा। बहुत ही सरल और सस्ते नुस्खे से मैं आपको इस भयंकर से भयंकर खांसी के इलाज के बारे में बताऊंगा। तो इसके लिए जो हमें ज़रूरत पड़ेगी वो है जोखार की। ये बाज़ार में कहीं पे भी पंसारी की दुकान पर आसानी से मिल जाता है। इसका स्वाद जो होता है नमकीन होता है। ये आपकी कफ वगैरह, गले में कफ जम गया हो, इन्फेक्शन हो गया हो, वो सभी इससे दूर हो जाएगा। तो इसको लेने का जो तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको आप कूट के थोड़ा सा मक्की के दाने के बराबर छोटा सा टुकड़ा या आप ले लीजिए और इसको दिन में 3 बार आपको मुंह में रख कर चूसना है। 3 बार से ज़्यादा नहीं, और इससे ज़्यादा बड़ा टुकड़ा नहीं लेना है, नहीं तो में मुंह के अंदर छाले हो सकते हैं। आपको दोस्तों इस मक्की के दाने के बराबर टुकड़ा लेना है और 3 टाइम इसे चूसना है मुंह में रख कर। तो ये खांसी आपकी एक ही दिन में गायब हो जाएगी, छूमंतर हो जाएगी और आपको इसमें बहुत ही खांसी में आराम मिलेगा। तो आप इसका प्रयोग करके देखें। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।